जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये वैक्यूम क्लीनर है। आप अपनी गाड़ी में धूल मिट्टी कुछ भी आप साफ कर सकते हैं अपनी गाड़ी में खुद ही। तो गाइस चलो इसको हम ओपन करके दिखाते हैं इसमें क्या क्या इक्विपमेंट्स रहते हैं। देख सकते हैं आप, एक फ्यूज है इसमें, एक ये है, ये इसमें वैक्यूम में लगेगा ऐसे। ये आपको दिखा दे रहे हैं पूरा। ये इस टाइप से ऐसे लग जाएगा। आप इसको इजली यहाँ निकाल सकते हैं। इसमें डस्ट कलेक्ट होगा, देख सकते हैं आप, डस्ट कलेक्ट होगा। ये आपका फ्रंट पोर्शन हो गया, ये आपका वैक्यूम क्लीनर हो गया। बाकी इसको इसमें ऐसे लगा देंगे इस टाइप से। लगा देते हैं, ये इस टाइप से लग जाएगा। खांचा दिया रहता है, इस टाइप से प्रेस कर देंगे। और ये आपका लाइटर में लग जाएगा, गाड़ी वाले लाइटर में जो चार्जर वाला पॉइंट दिया रहता है उसी में लग जाएगा। तो ऐसे प्रेस कर सकते हैं, ये लग जाएगा आपका। बाकी इसमें कभी दिक्कत आई फ्यूज वगैरह उड़ा तो आप फ्यूज डाल सकते हैं। बस गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।